अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हिना एजाज। वेलकम टू वीकेंड विद हिना। इस दफा है हमारी ईद स्पेशल एपिसोड। हु आर गेस्ट इज गोइंग टू बी फॉर दिस पर्टिकुलर एपिसोड, दैट्स अ सरप्राइज। लेट्स गो इनसाइड एंड फाइंड आउट। कामयार रोकनी, द हाउस ऑफ कामयार रोकनी, कमिंग। Thank you so much. Well, isn't this nice? Hi, Kami. Assalamu alaikum. Hello. How are you? Welcome. Welcome. Good welcome. To see welcome. You. Welcome. Good to see you as well. Kami Arokni is here and he's going to show us around. Come on in. We don't ever do this. Nobody has ever come into this. This is the first time ever. Okay. This is the first time that anybody's come in, but this is our team over here. That's Komal, that's Insha, that's Amar, and that's Irtaza. And they're working here on our new collection, which we're going to talk about. So, Bridal Week collection, and that's the New York Fashion Parade collection. And then over here, there's another group of kids. ये आपकी एक और team है? ये नहीं, that's all the team, but everybody's working. Okay. But I thought कि इस spot में we could show you a little bit about कि how the process works. Right. So I'm getting a look at your pattern. Yes, this is Fariha, this is Taiba, and this is our intern. We have interns in the summer. And so basically what happens is that I do a design, I make a drawing, and then we discuss what the mood of the drawing is going to be, and then I assign the drawing to one of the members of the team. So for example, this is now Fariha's outfit, she's going to work on it, and Taiba is working on her own, and she's helping all of them. Yani ki ek jo principal design hai wo aap dete hain ya unse? I give the design. This is my sketch, the sketch is always mine. Unka contribution kya hai usme? I tell them ki mujhe is kisam ki cheez dhoond ke do, is kisam ki cheez dhoond ke do, I'm looking for this kind of a pattern, or I'll give them a reference, or I'll give them something from a book, and I'll do the colors, and then they start working on the pattern. Unka contribution ye hota hai ki they will make the khaka, and then I will tell them I want this kind of embroidery, and then I will supervise that, and then I will do the placement, and we'll work on it together. Aap agar bura na manaye to main unse ek baat puchu ki jab aap ek puri drawing kahungi main, in my simple words jitna mujhe pata hai, puri ek sketch jo bhi hai wo aap de deti hain kamyar rokne ko, आपके हाथ कितने कांप रहे होते हैं कि रिजेक्ट हो जाएगा? कभी भी जो है वो बिल्कुल फाइनल चीज ही नहीं होता कि रिजेक्ट कर दिया जाओ, ये करो वो करो, लेकिन ये कि हम चेंजिंग करते रहते हैं, उसमें चेंज होती रहती है जब तक ये चीज फाइनल नहीं बन जाती। वेल, मुझे लगता नहीं है कि कामयार डांटते होंगे किसी को, उनकी तबीयत ही ऐसी नहीं, लेकिन कितनी बार डांट पड़ी आप लोगों को? अगर एक दो दफा तो पड़ती होगी। राइट, ये ना समझे कि कामयार डांटते नहीं है। But this is basically how it works, and then फिर इससे sampling होती है, and then it goes on to the adda, and then finally we have a finished product. मगर जैसे कहा फ्रिया ने कि इन सारों को अब काफी आदत है कि जब तक चीजें चेंज और परफेक्ट नहीं होती, we don't let it go. Right. इसलिए ही कामयाबी का राज है। वेल, वी हैव जस्ट फाउंड द सीक्रेट टू सक्सेस, कामयार सक्सेस। कामयार, आई सी अ लॉट ऑफ आउटफिट्स, इतने सारे नजर आ रहे हैं और एक से बढ़कर एक है। व्हाट्स इन व्हाट्स आउट? द आइडिया ऑफ ट्रांसपेरेंसी इज इन, सो यू नो थिंग्स दैट डोंट आउट, थिंग्स दैट डोंट हैव लाइनिंग। नाउ अंडरनीथ दिस यू हैव कैन वेयर अ सेपरेट स्लिप, यू कैन वेयर अ शॉर्ट स्लिप, you can wear a lehenga, organzas and see through things are in, so that you can see what is, and long is in underneath them, long is in, short is in, both. So for example, iske sath pant niche aisi hai, it's coming from the fashion guru, so you must hear that very clearly. So transparency is in, but of course aapko figure out karna hoga ki aap usko kis tarah pehen sakte hain. कई ट्रेंड्स होते हैं ऐसे, लाइक फॉर एग्जाम्पल दिस इज अगेन शियर एंड यू वेयर अ स्लिप अंडर इट, बट टू कीप इट मोर वेयरेबल द बैक पैनल इज नॉट सी थ्रू। सो कई लोग फॉरन डर जाते हैं कि ये हम नहीं पहन सकते, या और दे से थिंग्स लाइक के व्हाट अबाउट द कॉमन मैन, यू नो। बट द थिंग इज दैट पहले आप उसको अच्छी तरह से देखें, उसको आप प्रोसेस करें, फिर आप देखें कि वो आपको कैसे सूट करेगा। शॉर्ट इज ऑल्सो इन, बिकॉज डिपेंड करता है कि आप उसको किस चीज के साथ पहन रहे हैं। सो ये अगर गरारे के साथ है तो इट लुक वेरी नाइस। सो लेट मी पुट दिस वेरी क्लियरली ऑडियंस के लिए, ताकि वो समझ सकें कि लंबी कमीजें भी इन है और शॉर्ट भी इन है। इट डिपेंड्स ऑन द आउटफिट।
आई थिंक हम अब एक उस स्टेज पे आ गए हैं कि कोई ऐसी चीज नहीं है जो कि इन ना हो. हर किस्म का स्टाइल चल रहा है बिकॉज देयर इज जस्ट सो मच फैशन आउट देयर. और बिल्कुल इतना एक लकीका फकीर भी नहीं होना चाहिए कि ये इन है तो हमने यही पहनना है. यू शुड थिंक अबाउट व्हाट द ओकेजन इज, कि आपको क्या सूट करता है, एनवायरमेंट क्या है, व्हाट इज द एक्सपेक्टेशन. सो फॉर एग्जांपल मेहंदीज पे पीपल वेयर ब्राइट थिंग्स और दे वेयर ट्रेडिशनल थिंग्स. यू आर नॉट गोना गो टू अ मेहंदी वेयरिंग अ प्लेन ब्लैक आउटफिट. ईद के लिए क्या, कितने ऑर्डर्स आए आपको, कितना लोगों ने तंग किया, क्या मांग रहे थे? ईद पे हमें लोग इतना तंग नहीं करते बिकॉज एसेंशियली हम अपना ब्राइडल्स ज्यादा करते हैं एंड वी हैव सम ऑनलाइन प्रेजेंस एंड वी डू लाइट थिंग्स फॉर ईद. सो थैंकफुली ईद रश वी डोंट हैव. मगर ईद से पहले हमने बहुत सारी चीजें खत्म करनी है अपने फैशन शोज के लिए. But generally, it's a hot Eid, it's a humid, barsaat Eid. Very hot, it's the garmi hai, lahar hai. My advice is keep it light, keep it relaxed, be comfortable. Cottons, fabrics that breathe, shapes that are loose. I think gararas are very in, shararas and culottes are very in. So, and traditional, light and traditional. Aajkal generally, ek fashion mein, नॉस्टैल्जिया का मूड है. अगर आपने देखा होगा सारी कैंपेन्स भी ऐसे हैं, पीपल आर लुकिंग बैक टू अ सिंपलर टाइम. तो मैं इंटरेस्टेड हूँ देखने में कि कौन इसको अडॉप्ट करता है कि नहीं. Good question. Well, I don't see a lot of itna cotton to mujhe nazar nahi aa raha. Of course, it's more formal. Yeah. Lekin agar let's say aap mujhe keh rahe hote ki hai na ye Eid pe pehno, to jaise kya pick karte? For Eid. I think for the evening something like this could be evening, very nice. Evening, yes, mind you. Evening. I think for the evening something like this could be very nice for Eid. This is also very nice for Eid for the evening, you know. This is lovely. Simple and easy to wear. I think for the evening they're quite nice. Right. Or with the trouser like this, so to give it right. A little bit of color. Yani sham mein aap aise pehen sakte hain, ye bhi restriction nahi hai. Again, it's depends on the occasion. If you're having right. A big huge Eid dinner party that's formal, then might as well dress do up it. To yeah. The nines. Why yep. Not? Why not? Absolutely. वैसे हम पाकिस्तानी को बहाना चाहिए होता है. तैयार होने का तो बहाना नहीं चाहिए, होना चाहिए हमेशा तैयार ही रहना चाहिए. ये मुझे लग रहा है फिर वो कोई इंडियन सीरियल नहीं होता. मेरी नानी तो हमेशा कहती थी कि हमेशा तैयार रहना चाहिए. वो सुबह को तैयार होती थी और उनसे कोई भी जब पूछता था कि आप किधर जा रही हैं, तो वो कहती थी मैं एक कमरे से दूसरे कमरे जा रही हूं. आई लाइक दैट. लेकिन वो वक्त तो है नहीं, अनफॉर्चूनेटली. अब कोई ऐसा करता नहीं है कि तैयार होके बैठ कर. I've been raised by my grandparents, so it's been a generation that has always वो शुरू दिन के वक्त उठ के वो तैयार होते थे. तो हमें कभी इजाजत ही नहीं थी कि हम ट्रैक पैंट्स पहन के फिरें. No way. No. Well, no. I am not the track pant generation. And you don't look like it. Yes. Well, बहुत सारी चीजों पर और भी गुफ्तगू होगी कि क्या आप करने वाले हैं, कौन से फैशन शोज आ रहे हैं, ब्राइडल कुट्यूर वीक है, और भी चीजें हैं. न्यूयॉर्क में कुछ एक्साइटिंग होने जा रहे हैं, लेकिन वो क्या है? I want to talk about it, so I'm not going to stand here. I want to settle down. Okay, let's settle down. So the house of Kamyar Rokhni, abhi aapne bahut sari cheeze dikhai and it's nice to see ke aapka pura staff kaise operate karta hai. Staff mein hai kaun kaun, wo log kaun hai, wo chehre kaun se, behind the scenes. Absolutely. I mean, you can't do this work alone. Akela to nahi ho sakta ye kaam, ek puri team ke saath hi ye kaam ho sakta hai. And I'm very lucky, I've had them for a very long time and मेरे ख्याल से हम भी खुश हैं, बच्चे भी खुश हैं, इसी तरह हमारा काम हो जाता है. Looks like it that everybody is happy. But Kamyar, with your personality, आपका जो ऑरा है, आपको लगता है कि क्लाइंट्स आपके इंटिमिडेट हो जाते हैं? नहीं, मेरे ख्याल से बिल्कुल नहीं, बिकॉज मेरा ऑरा कैन आई डोंट थिंक इज एज इंटिमिडेटिंग एज इट इज फ्रेंडली. मैं हमेशा ये कहता हूँ दैट अ डिजाइनर इज लाइक अ फैमिली डॉक्टर. एक तो आपका काम अच्छा होना चाहिए और दूसरा आपका बेड साइड मैनर अच्छा होना चाहिए. सो मेरे पास जब जो लोग आते हैं तो मोस्टली मुझे यही कहा जाता है कि आपका बेड साइड मैनर बहुत अच्छा है.
तो आई थिंक एक जरा बैलेंस की जरूरत होती है. इंटिमिडेशन का ये होता है कि पीपल शुड फील सिक्योर कि आप सेफ हैंड्स में हैं, और उसके लिए आपको थोड़ा सा डिसाइसिव और टफ होना पड़ता है. बट एट द सेम टाइम जब किसी के घर में शादी का मौका होता है तो बहुत टेंशन्स होती हैं, एंड जो जोड़ा इज वन ऑफ दोज टेंशन्स. एंड अदरवाइज आपके पास लोग आ रहे हैं ऑलरेडी, देव हैड अ लड़ाई विद द फ्लोरिस्ट एंड देव हैड अ फाइट विद द टेंट वाला एंड द कार्ड्स हैव मे बी गॉन रॉन्ग एंड देयर इज लाइक अ मिलियन डिफरेंट थिंग्स. सो मैं कोशिश करता हूँ कि हमारी जो एनवायरमेंट है और हमारे साथ जो एक्सपीरियंस हो वहाँ पर आके जरा थोड़ा सा सुकून मिले. एंड दैट्स वट काइंड ऑफ बिकम्स पार्ट ऑफ नॉट जस्ट एंडिंग अप विद अ गुड प्रोडक्ट बट देन दे थिंक ऑफ यू द नेक्स्ट टाइम. एंड माशाल्लाह हमारे साथ यही होता है दैट पहले बड़ी बहन आएंगी, फिर उनकी छोटी बहन आएगी, फिर उनकी छोटी रिपीट कस्टमर्स. अच्छा, लेकिन अगेन नोइंग यू, आपकी जो शख्सियत है, आपकी जो पर्सनैलिटी है, उसमें बीच में बोलने वाले हजार होते हैं. जब एक क्लाइंट आता है उसके साथ हजार लोग और आते हैं, यानी कि खाला भी आएंगी, फूफा भी आएंगी, और जब वो सब अपनी राय, अपना ओपिनियन आप पे कह लीजिए कि हावी कर रहे हो, आपको कितना बुरा लगता है? बिकॉज अच्छा तो बिल्कुल नहीं लगता होगा. आई मीन स्पेशली अगर वो हेल्पफुल ओपिनियन ना हो तो ऑब्वियसली बुरा लगता है. कई दफा जो लोग अपने साथ फैमिली और फ्रेंड्स लाते हैं दे कैन बी वेरी हेल्पफुल एज वेल, मगर कई दफ़ा कई लोग होते हैं जो कि बहुत प्रोसेस को स्लो डाउन करते हैं. तो द ओनली टाइम आई गेट इम्पेशेंट इज व्हेन इट्स टेकिंग टू लॉन्ग, बिकॉज यू नो काफ़ी आगे और काम भी करना होता है, एंड देन इट्स टेकिंग अवे फ्रॉम टाइम दैट विल गो टू अदर पीपल. अगर वो अननेसेसरीली बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा हो तो उसके लिए बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत होती है, और जब पेशेंस ख़त्म हो जाए तो फिर आप चुप करके जरा मैं खिसक जाता हूँ और किसी और को आगे कर. अच्छा, लेकिन कभी ऐसे हुआ है कि कॉन्फ्रंटेशन वाली सिचुएशन हो जाए? मैं जनरली इन लाइफ आई अवॉइड कॉन्फ्रंटेशंस, एंड बहुत कम हुआ होगा कि कॉन्फ्रंटेशन वाली सिचुएशन हुई होगी. कोई एक दो दफा होती है, बट एसेंशियली आई अवॉइड इट बिकॉज द कस्टमर इज ऑलवेज राइट. एंड वंस समबडी वाज टेरिबली रूड टू मी, एंड यूजली ये होता है कि मेरे साथ लोग इतनी रूड नहीं होते, मगर जो आपके सबॉर्डिनेट्स होते हैं जब आप खुद प्रेजेंट नहीं होते तो टीम के साथ कई दफ़ा बहुत बदतमीजी हो जाती है, कई दफ़ा जायज़ और काफ़ी दफ़ा नाजायज. तो दैट आई फील बैड फॉर, वो मेरे कंधों पर नहीं गिरता. सेल्डम पीपल आर हार्डली एवर रूड टू मी, बट देयर डेफिनेटली हैव बीन मोमेंट्स व्हेन माय पोर गर्ल हैज कॉल्ड मी क्राइंग एंड सेइंग के यू नो आज मेरे साथ बहुत बदतमीजी हो गई है. बट अगेन इट्स अ टेंस काइंड ऑफ टाइम, सो आई अंडरस्टैंड दैट पीपल आर आल्सो यू नो फीलिंग अ लिटिल नर्वस बिकॉज शादी का मौका होता है और फिर आवाजें सर में बहुत सारे लोगों की होती हैं. सो यस, समटाइम्स इट कैन बी वेरी अनहेल्पफुल. जितने मैं कहूँगी कि आपके क्लाइंट्स हैं, जो ब्राइड्स होती हैं, जो दुल्हनें होती हैं, मैंने अमूमन ये देखा है कि वो बहुत खुश होती हैं आपके एंड प्रोडक्ट से, जो बहुत रेयर बात है. अक्सर शादी के दिन दुल्हन कंप्लेन कर रही होती है बड़े से बड़े डिज़ाइनर के बारे में भी कि मेरी ये चीज़ ख़राब कर दी, वो चीज़ ख़राब कर दी, टाइम पे नहीं डिलीवरी की थी, मेरी बात नहीं सुनते. आपका अपना ज़ाती एक्सपीरियंस क्या रहा है कि ज़्यादातर खुश गई हैं? मोस्टली यू नो समटाइम्स यू कैन हैव अ मिसहैप. You know, sometimes you can have a mishap, or wo, you know, Allah kare ke na hi hua kare, but wo kai dafa mishap ho jata hai, jo ki kisi ki bhi fault nahi hoti. But aapko jo karna hota hai, you have to satisfy the customer. Usko kai dafa you have to also, aapko ek ability honi chahiye ki agar aapse bhi galti ho gayi hai, to aap dusre ko buddhu na banaye aur keh dein ke, you know, I'm sorry, this is a mistake and we will fix it. I just try and calm down people and solve the problem, because जो भी problem होता है उसको आपको solve करना चाहिए. These are very expensive clothes, और अगर आपका client खुश नहीं है तो आप उनको यूं तक खा नहीं सकते. तो कई दफ़ा मैं खुद loss incur कर लूँगा, but I want a happy client, because happy client will go and say good things, और फिर वो अच्छी चीज़ों से आपके पास और लोग आएंगे, तो वो आपका एक representation होती है. आपका product is your representation, so number one, अगर product अच्छा है तो उससे बेहतर आपकी representation कोई नहीं हो सकती. मगर फिर अच्छा भी हो product और फिर उसको कोई endorse भी कर रहा हो और कोई खुश हो और आपकी तारीफें करें, तो you can't buy that kind of publicity. Absolutely. No money can buy that. That is वो जो natural आप एक अपने business में investment करते हैं,
वो मैं उसको समझ के करता हूँ, तो इसलिए कभी मिसहैप हो जाए तो आई एम ऑलवेज लाइक बेफिक्र हो जाए हम ठीक कर देंगे. वेल देयर इज वन थिंग जो मैं कामयाब रोकने के बारे में जरूर कहना चाहूंगी, मेंशन करूंगी, बिकॉज इट्स ट्रू, ये बात सच है कि ही इज वन ऑफ द वेरी फ्यू डिजाइनर्स दुनिया में, मैं सिर्फ कहूंगी पाकिस्तान में भी नहीं, जिनकी ग्रोथ बहुत ही ऑर्गेनिक रही है. There's never been publicity stunts or these one night wonder kind of outfits ke ek dafa hi aaye the aur phir dobara kabhi nahi hue. So it's been organic. Yes, I mean koi 20 saal ho gaye, I've been working in the fashion industry and mashallah hamesha se I've had the name and I've had the success, magar I like to work up to a certain level. I don't have any desires ke main bilkul ek world domination mera goal ho aur main har waqt laga raha hu. I just focus on the product and the quality, and then mashallah, it kind of sells itself. It does. Khud hi phir, you know. And now, after so many years industry mein reh ke, uske baad ek jo aapka ek stature ban jata hai, phir, as I said, well, you can't buy that. Absolutely. Lekin har insaan ki khwahish hoti hai, ambitions hote hain, yakeeni taur pe aapke bhi honge ke maine ye cheez achieve karni hai. Kya hai aapke ambitions mein cheez included? I'd like to give, throw a few things, items like a private jet, like you know something else. I don't know, maybe a villa. Main kabhi sochta hu ki am I someone who is happy with very little, because I really think ke if you can afford to apne aap ko aap support kar saken, अगर टाइम्स ऑफ ट्रबल में आपके पास एक्स्ट्रा इमरजेंसी कैश होना चाहिए, आप हॉलीडेज पे जा सकें, आप जेनरसली अपने फ्रेंड्स के साथ अच्छा वक्त गुजार सकें, तो दैट्स इनफ. एवरीथिंग एल्स, बाकी चीजें जो होती हैं, वो फिर एक बोनस होता है. प्राइवेट जेट्स आर ग्रेट बट दे आर बैड फॉर द एनवायरनमेंट, तो इसलिए प्राइवेट जेट मुझे नहीं चाहिए. आई थिंक जितना हम अपने प्लैनेट को प्रोटेक्ट कर सकें हमें करना right. चाहिए. आई थिंक दोस्त होने चाहिए जिनके प्राइवेट जेट्स हों, उनपे अगर कभी कभी सैर उनपे सैर अगर हम कर सकें तो बड़ा very अच्छा wise, हो सकता है. वेरी वाइज, आई थिंक. लेकिन ऐसे दोस्त पाकिस्तान में बहुत कम होंगे, क्योंकि आई थिंक जितने प्राइवेट जेट्स हैं पाकिस्तान में वही नंबर बहुत छोटा है. हाँ, मेरे ख्याल से पता नहीं कहाँ से ये कॉन्वर्सेशन शुरू हुई प्राइवेट जेट्स की, मगर हाँ मेरे ख्याल से वो 3-4 लोग हैं, आधों को you know, उनको जानते हैं. मगर आई थिंक ईटिंग वेल, ट्रैवलिंग वेल एंड लिविंग वेल, यू नो, इन द सेंस कि आपके पास बेसिक कंफर्ट से जरा थोड़ा सा एक्स्ट्रा अगर हो और अगर आप थोड़ा सा इंजॉय कर सकें अपनी जिंदगी, तो दैट्स इनफ. आपके लिए, आपके मुताबिक जिंदगी में लग्जरी क्या होती है? हाउ वुड यू डिफाइन इट? लग्जरी आई थिंक इज जब व्हेन योर फेवरेट थिंग्स आर अवेलेबल टू यू. मुझे बुक्स वगैरह का बहुत शौक है, थैंकफुली आई कैन अफोर्ड टू बाय देम. मुझे खाना सही मिल जाए, थैंकफुली आई कैन अफोर्ड टू हैव इट. एंड कम्फर्ट, यू नो, आई लाइक माई बेड साइड लैम्प, आई लाइक माई वोल्टेज ऑफ माई बल्ब टू बी अ सर्टेन राइट, जस्ट राइट, यू नो, those little things are my luxuries. Well, how nice is that? I wish everybody could think like that and not about private jets. However, aapne travel ki baat ki, aapki recent Facebook feed, social media feed mein Iran bharpoor jagah pe nazar aaya, aur khoobsurat khoobsurat jagah. How did that happen? ईरान में हर दूसरे तीसरे साल हमेशा जाता हूँ, क्योंकि मेरी फैमिली उधर रहती है. मेरे वालिद साहब ईरान के ही हैं, और मेरी एक बहन और दो भाई भी उधर रहते हैं, तो उनसे मिलने के लिए मैं हमेशा एक दो साल या तीन चार साल के बाद हमेशा मेरा चक्कर लगता है. मगर मेरे ख्याल से जो लास्ट चक्कर था, मैं सारों को यूं कहता हूँ, दैट वॉज माई हॉलीडे बिफोर इंस्टाग्राम एंड दिस वॉज माई हॉलीडे आफ्टर इंस्टाग्राम. तो मेरे ख्याल से इंस्टाग्राम, बिकॉज सोशल मीडिया इज मेरे ख्याल से अब एक अपनी सेल्फ एक्सप्रेशन की एक वो फॉर्म रखती है. आप उसको अपने आप को पब्लिसाइज करने के लिए यूज करते हो, बट इट्स ऑल्सो लाइक अ विजुअल मीडियम, इंस्टाग्राम स्पेशली. तो मैं आई रियली एंजॉय फोटोग्राफी एंड माई सिबलिंग्स रियली एंजॉय फोटोग्राफी. तो इस दफा मैं गया तो मैंने बहुत सी स्टोरीज बनाई और बहुत सी तस्वीरें ली, क्योंकि वहां पर बहुत कुछ देखने को था और बहुत कुछ अब्जॉर्ब करने को था. ईरान इज ए ब्यूटिफुल कंट्री विद अ वेरी स्ट्रॉन्ग कल्चर एंड थोड़ी सी मिस्टीरियस कंट्री है, बिकॉज इट्स नॉट सो कनेक्टेड टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड.
यू नो थोड़े से वो आइसोलेटेड हैं. तो मेरा ख्याल से जब ईरान के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है या विजुअल्स मिलते हैं तो पीपल वर वेरी सरप्राइज्ड एंड पीपल वर वेरी इंटरेस्टेड टू सी. मगर बेसिकली जो हमारा मुगल कल्चर है, जैसे हम लाहौर में बैठे हुए हैं इस वक्त, द हाई कल्चर एंड एवरीथिंग, इट ऑल केम फ्रॉम ईरान. तो व्हेन यू गो जैसे टू द मेन सोर्स ऑफ व्हाट यू आर, देन यू सी द बेस्ट ऑफ व्हाट वी हैव टू ऑफर. बिल्कुल. भाई और बहन जब आपका काम देखते हैं ईरान में, उनका क्या व्यू पॉइंट होता है जब वो काम को देखते हैं? क्योंकि ऑफ कोर्स दिस इज नॉट इंस्पायर्ड बाय ईरानियन कल्चर टिपिकली, जो पहले का काम, तो वो क्या सोच रखते हैं, ये किस तरह के कपड़े हैं, क्या कहते हैं आपको? हाँ, ईरान में वो इतनी जो हमारे मुल्क में और इंडिया में है, एक साउथ एशियन ऑर्नामेंटेशन, जो स्पेशली ब्राइडल और वेडिंग कल्चर जो हमारा है, एम्ब्रॉयडरी पहनना वगैरह, वो नहीं है. इट इज स्ट्रेंजली, इवन दो लोग समझेंगे कि वो ज्यादा एक कंजर्वेटिव सोसाइटी है, बट दे आर एक्चुअली अ मोर मॉडर्न वेस्टर्नाइज्ड सोसाइटी देन अस. शादियों पे वो वेस्टर्न वेडिंग गाउन्स पहनते हैं. ऑन देयर डेली लाइफ दे विल हैव द स्कार्फ ऑन देयर हेड, बट एवरीबॉडी वेयर्स वेस्टर्न क्लोथ्स. सो दे जनरली फाइंड अस क्वाइट अनयूजुअल, बिकॉज क्योंकि वी आर वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज इन द वर्ल्ड जो कि अपना नेशनल ड्रेस पहनता है. यू नो, आप आजकल आप देखें तो दुनिया में कोई भी अपना नेशनल ड्रेस नहीं पहनता. मेरे ख्याल से जापानीज लोग पहनते होंगे एट फॉर्मल ओकेजंस, एंड दैट्स अब लाइक बहुत कम पहनते हैं. तो पाकिस्तान एंड इंडिया में वो होता है, सो दे फाइंड दैट वेरी फैसिनेटिंग. अच्छा. और कई चीजें उनको बहुत अच्छी लगती हैं, बट कई चीजें वो कहते हैं कि ये लोग कैसे पहनते हैं ये, बिकॉज इलैबोरेट. हाँ, काफी मुश्किल अटायर है, तो उनको लगता है कि ये पहना किस तरह जाता है. बट माई सिस्टर एंजॉयज इट वेरी मच, बट शी लाइक्स द सिंपलर थिंग्स नेचुरली बिकॉज ऑफ द कल्चर. वेल, अब आपके दो शोज आने वाले हैं, तो कुछ उसमें इरेनियन इंस्पायर्ड थीम कोई चीज नजर आएगी? बिल्कुल. जो ब्राइडल वीक होता है हमारा सितंबर अक्टूबर में, मेरे ख्याल से इस दफा PFTC होगा एंड ऑफ सितंबर में. The collection is heavily inspired by my trip to Iran, for sure. I mean, Persian culture is around us all the time in any case, magar is dafa usse bhi zyada, because jo bhi hum apne motifs uthate hain, Mughal motifs from, you know, traditional motifs or from carpets etc, they're all basically Persian. Magar is dafa zara thoda sa 18th century Iran and 19th century Iran maine zyada use kiya hai, because I went to Tehran and wahan par unka Gulistan Palace complex is just beautiful, and it's kind of more recent, you know, it's 18th century 19th century jo ke hame idhar zyada dekhne ko nahi milta. Well, I'm so looking forward to it. Ha, so you'll see a sort of shift in color palette, mein thodi si change aap dekhenge. Normally are thode bright. Haan, so it's a bit softer this time. There's a lot of mirror work, because everywhere you go in Iran aap dekhte ho sheeshe ka kaam hota hai. So kafi inspiration is dafa aa rahi hai. But uske alawa dusra show fashion parade, jo ke ek event hota hai har saal England mein hua karta tha, ek Sadia Siddiqui hai hamara, PFDC bhi karti hai. She does this event, aur wo is dafa apna pehla New York mein kar rahe hain. तो उनको बड़ा अच्छा वेन्यू मिला एट क्रिस्टीज द ऑक्शन हाउस, और वहां पर मेरे ख्याल से साउथ एशियन मॉडर्न आर्ट का भी शो खुलने वाला है. सो दिस इज वन ऑफ द इवेंट्स दैट इज गोइंग टू हैपन वाइल. और उसमें कौन सी कलेक्शन आप शो के? उसके लिए बिल्कुल एक सेपरेट कलेक्शन है, बिकॉज ये एक वेस्टर्न ऑडियंस के लिए है. उनको डराना नहीं है, उनको ऐसी एक चीज दिखानी है कि वो अपने आप को उसमें इमेजिन कर सकें. Because I think we are living at a time, हम ऐसे एक वक्त से गुजर रहे हैं कि पूरी दुनिया में divisions बढ़ती जा रही हैं about how we are different from each other, and I think we need to focus on how we are similar. So I wanted to do a collection जिसका different world cultures से एक ताल्लुक हो, और उसकी inspiration आए कि it can be African, it can be South Asian, it can be European.
कि आपको पता ना लग चले कि कहाँ से आ रही है ये इंस्पिरेशन, बिकॉज द वर्ल्ड बिलोंग्स टू ऑल ऑफ अस. तो मैंने उसका नाम रखा है कॉन्वर्सेशंस. सो ट्राई टू हैव अ कॉन्वर्सेशन बिटवीन डिफरेंट कल्चर्स, कॉन्वर्सेशन बिटवीन different identities, conversation between masculine and feminine, conversation between east and west. So ye uske ideas hain. To aaj kal dhada dhad usse kaam ho raha hai because Eid ki chuttiyon ke baad foran we have to go to New York. Right. Lekin aap beech beech mein main dekh rahi thi ki aap bahut zyada waqt jo the Bahawalpur mein bhi guzar rahe the. Right. Aur of course jo udhar aapki rehaish hai wo rehaish se badh ke hai. It's quite a luxury to Allah ka shukar hai, we've been very fortunate. Hamara Bahawalpur mein ek bahut acha family home hai, isliye baar baar jaane ko dil karta hai. Also it is essentially our residence. Kafi saal ho gaye hain Lahore mein rehte hue, magar jab main sochta hu ki mera ghar kidhar hai to wo basically Bahawalpur is what comes to mind. तो उधर तो मैं आता जाता रहता हूँ. और साउथ पंजाब की ट्रेडिशंस और साउथ पंजाब का क्राफ्ट has always been a part of my work, you know, it's jaise keh le literally part of my DNA. So Iran and South Punjab, you know, are a part of my DNA, and as a result uska result ye hai ki wo mere kaam mein wo elements hamesha hote hain. Right. Lahore mein akele hote hain? Lahore mein main akela hota hu zyada. Kabhi tanhai नहीं महसूस? मेरे ख्याल से अगर आपके बहुत सारे इंटरेस्ट हों तो आपको तन्हाई ज्यादा नहीं होती, आप कोप करना सीख लेते हो. यू नो आई लाइक टू रीड अ लॉट, मुझे फिल्म का भी बहुत शौक है, दोस्त भी मेरे बहुत हैं. और दूसरा, मैं काफी जल्दी सो जाता हूँ ड्यूरिंग द वीक एंड आई वेक अप क्वाइट अर्ली. कितने बजे सोते हैं? कुछ 11:30 से ज्यादा मैं नहीं जागता. वीकेंड्स पे तो जो कुछ भी हो रहा हो, पाकिस्तानी के सामने बोलेंगे तो बोलेंगे बहुत लेट है, क्योंकि 8-9 बजे अमूमन लोग सो जाते हैं शाम को. नहीं, पाकिस्तानी सारी रात जाग रहे होते हैं. क्या कह रहे हैं? स्कूल जाते हैं वो 8-9 बजे स्कूल जाते हैं, वो भी लेट जाग रहे होते हैं. 10 बजे से पहले तो कोई खाना नहीं खाता इधर. अच्छा चले, 8-9 बजे मैं 8 बजे सो जाती हूँ. मैं ज्यादा से ज्यादा 11:30 बजे, बट आई मस्ट स्लीप एनी टाइम आफ्टर 11. यानी कि आप 11:30 सोते हैं और सुबह फिर कितने बजे उठे? सुबह पहली आंख मेरी कुछ 7 बजे उठ, लाइक अर्ली राइजर. एट 7 आई डू माई फर्स्ट लाइक वेकिंग अप एंड देन आई सी कि मैंने जागना है अभी के नहीं. और कई दफा फिर मैं बिस्तरे से 8 बजे निकलूंगा, कई दफा 8:30, कई दफा 7:30, तो डिपेंड्स. और फिर क्या करते हैं 8:30 बजे निकलते? I'm sure काम पे तो 8:30 आना, काम पे तो 8:30 आने का कोई फायदा नहीं है. काम पे मैं कोई 11 बजे तक पहुंचता हूँ, मगर 10 और 11 के दरमियान आई लीव द हाउस. उसमें बीच में वर्कशॉप का चक्कर लगता है, वर्कशॉप पे सर्वे करके फिर आई गेट टू द ऑफिस जहाँ पर आधे लोग आए होते हैं और आधे लोग नहीं आए होते. फिर वो आना शुरू करते हैं, फिर दिन शुरू होता है. बट यू नो बिटवीन 8 and 10 आई कैन बी डूइंग एनीथिंग, कैचिंग अप ऑन सोशल मीडिया, यू नो हैविंग आराम से हैविंग ब्रेकफास्ट. आई डोंट वॉच टीवी इन द मॉर्निंग फॉर सम रीजन, मुझे एक मेंटल ब्लॉक है कि सुबह को टीवी नहीं देखना. हाँ, so I'll maybe read something or just go through my social media a little bit and or do nothing. Okay, और शाम में फिर टीवी देखते हैं घर जाकर. हाँ, शाम is the TV. तो क्या देखते हैं? वो ही सारे current affairs के shows? नहीं, बिल्कुल भी नहीं. बिल्कुल भी नहीं. I like to channel surf or see के Netflix पे क्या है. You know, depends on the mood, but sometimes you want to keep it light and polite, and sometimes you want to keep it challenging. बट करंट अफेयर्स अब एक ऐसी चीज है जो कि आपकी जिंदगी में कॉन्स्टेंटली यू नो यू गेट दैट इन्फॉर्मेशन ऑल द टाइम. आई फील दैट इट्स नॉट इन्फॉर्मेशन जिसको आपको सीक आउट करना पड़ता है, स्पेशली इन दिस डे इन सोशल मीडिया. इट कम्स ऑन व्हाट्सएप, और अगर आप ट्विटर का थोड़ा सा एक नजारा कर लें तो आपको सारा पता चल जाता है क्या हो रहा है. सो वी ऑल नो व्हाट्स हैपनिंग राइट नाउ. नोबडी इज हैप्पी विद व्हाट्स गोइंग ऑन इन कश्मीर. इट्स द बिग न्यूज एंड इट्स वेरी ट्रेजिक. सो अगेन, जैसे मैं कह रहा था, सैडली हम एक ऐसे वक्त में से गुजर रहे हैं इन द वेस्ट एंड इन द ईस्ट वेयर डिविजन्स आर बिकमिंग बिगर एंड पीपल आर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन व्हाट देयर डिफरेंसेस आर रादर देन व्हाट देयर सिमिलैरिटीज आर. एंड आई थिंक दिस माइंडसेट नीड्स टू चेंज. एब्सोल्युटली.
करंट अफेयर्स की आपने बात की, कभी आपके करंट अफेयर्स का हमने कुछ नहीं सुना. आई थिंक दैट्स द बेस्ट वे टू नेविगेट सेलिब्रिटी इज टू पुट योर वर्क सामने एंड पुट योर सेल्फ पीछे. राइट. सो ऐसा क्यों होता है कि कोई कभी आपके बारे में अफवाह सुनने को ही नहीं मिलती? हम जितना भी खोद रहे हो, जितनी भी डिगिंग कर रहे हो, don't ever find or get a name. Plus, I'm just not a very controversial person and I'm a very private person and I like to keep my private life private. Honi chahiye, public life public ke liye hoti hai. Aur waise bhi, you know, jab kuch ho hi nahi raha to pata kaise chale. So there's nothing exciting. There's no current in your affairs. Basically, there's no current in my affairs and main zyada exciting lagta hoon, magar hoon nahi. That sounds a little depressing. I'm only exciting on Friday and Saturday. So it's very short-lived. It's a very short window of excitement on Friday and Saturday. And that's it. Well, Kamyar, it's been a pleasure talking to you. Dil to keh raha hai, mazid in cheezon pe baat karte jaao, kyunki ab current affairs ki baat shuru ho gayi hai. But I hope there is a permanent affair. In the future, which well, I hope so too. Right. So, wish you all the best and with your work. I mean, hum the work front hi baat kar rahe hain. Thank you. Thank you very much. Pertinent keh rahi thi. I will take your good wishes happily. Right. And the two shows that are coming up, I'm super, super excited. Trust me, because mujhe hamesha se aapke kapde pasand hai. Thank you. I think I'm mujhe a big fan to kahungi, but I'm very fond of your work ethic also, frankly. I hope so. All the best. Shukriya. Thank you.